गाइस ये तो हम सबको पता ही है कि मारखोर पाकिस्तान का कौमी जानवर है और जिसका मतलब है सांप खाने वाला। चलिए गाइस मैं आपको कुछ जानवरों के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। गाय सीढ़ियां चढ़ तो सकती है लेकिन उतर नहीं सकती। एलिफेंट हाथी जंप नहीं लगा सकता और सुअर जो कि ऊपर नहीं देख सकता। गाइस वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं।